खांसी की समस्या। दोस्तों, यह एक ऐसी समस्या है जिससे एक नवजात शिशु से लेकर एक बुजुर्ग व्यक्ति तक ग्रसित हो जाता है। खांसी की समस्या अगर घर में किसी को भी है तो आप घर बैठे एक्यूप्रेशर के माध्यम से उसमें लाभ प्राप्त कर सकते हैं। जिन लोगों का गला बार बार खराब हो जाता है उन लोगों का उपचार भी आप घर बैठे खांसी के साथ एक्यूप्रेशर के माध्यम से खांसी का इलाज कर सकते हैं। किस तरह से करेंगे खांसी का उपचार एक्यूप्रेशर से, कौन से वो महत्वपूर्ण बिंदु हैं जो आपकी इम्यूनिटी को भी बढ़ा देंगे जिससे बार बार आपका गला खराब भी ना हो और खांसी भी ना लगे। दोस्तों, इन महत्वपूर्ण बिंदुओं को बहुत ध्यान से देखिएगा और जिस तरह से मैं उपचार बता रहा हूं उस तरह से करिएगा तो आपको जरूर लाभ मिलेगा। सबसे पहला बिंदु आपके अंगूठे के पीछे आता है। मैं उसे मार्क करके दिखा रहा हूं। ये देखिए दोस्तों, ये अंगूठे के पीछे ये जो बिंदु है, यह बिंदु आप बिल्कुल ध्यान से देख लीजिए। ये इंडेक्स फिंगर वाली साइड यह बिंदु आ रहा। सेम इसी तरह से दूसरे हाथ पर भी मैं इस बिंदु को मार्क करके दिखा रहा हूं। जिन लोगों को भी गला खराब होता है, बार बार खांसी लग जाती है, वो इस बिंदु को देखें। ये अंगूठे में बैक साइड पर यह बिंदु आ रहा है, ये देखें यहां पर। अब देखिए, इस पे आपको येलो मैग्नेट विजिबल लगाना होता है। ये डॉक्टर टेप है। इस डॉक्टर टेप को इस तरह से लेंगे और वाइट मैग्नेट जो है वो स्किन को टच होगा। देखिए, ये मैग्नेट जो है वाइट साइड मैग्नेट की, देखिए ये वाइट साइड जो है मैग्नेट की, यह स्किन को टच होगी। तो जब यह स्किन को टच होगी तो विजिबल साइड कौन सी होगी? येलो। देखिए, ये येलो साइड दिख रही है, ये देखिए ये येलो साइड दिख रही है। इसको आप डेली बेसिस पे जब लगाना शुरू करेंगे तो जिन लोगों को भी खांसी की समस्या रहती है उसमें आराम आएगा। जिन लोगों को भी गले में दर्द हो जाता है, गला बार बार खराब हो जाता है, उसमें भी आराम आएगा। इसके साथ में आपको क्या करना है, कौन से बिंदुओं को भी ध्यान से देखिएगा बिल्कुल नजदीक से। ये देखिए, ये जो अंगूठा है इसका ये वाला हिस्सा, इसको आप जिम्मी से रोज स्टिमुलेट करेंगे। जितना आप इसको दिन में 2 बार 3 बार 1 से 2 मिनट तक स्टिमुलेट कर सकते हैं। ये आपके थ्रोट का एरिया हो गया। इससे एक तो आपको खांसी कम लगेगी, जिनको गले में खराश रहती है उसमें भी आराम आएगा। इसके साथ ये एरिया जो होता है हाथ की हथेली का, ये लंग्स का एरिया होता है। अब इसमें देखें, ये जिम्मी लेंगे और इस तरह से आप स्टिमुलेट करेंगे। जैसे जैसे आपके फेफड़ों की शक्ति और क्षमता बढ़ती जाएगी, आपकी इम्यूनिटी स्ट्रांग हो जाएगी। तो जिन लोगों को भी कफ की समस्या, कोल्ड की समस्या बार बार होती है, उन्हें आप ये ट्रीटमेंट लंग्स का और थ्रोट का जो मैंने अभी बताया ये साथ में दे सकते हैं। और जो लगी हुई खांसी है और जो गले में दर्द है, वो जो मैंने ये बिंदु आपको अभी सिखाया जहां आपने येलो मैग्नेट विजिबल लगाना है, उससे आपको लाभ मिलेगा। दोस्तों, जो जनरल चीजें हैं, जैसे ज़्यादा खट्टा भोजन ना ग्रहण करें, ज़्यादा ठंडा भोजन ना ग्रहण करें, इन बातों का आपको साथ में ध्यान रखना चाहिए। अगर आप धूप से आ रहे हैं तो इमीडिएटली एसी के सामने ना जाएं, बहुत तेज पंखा ना चलाएं, उस वक्त बहुत ठंडा पानी ना पिएं। 2-4-5 मिनट रेस्ट करने के बाद ही ऐसा करें। तो अगर इन चीज़ों का हम ध्यान रखेंगे और एक्यूप्रेशर बिंदुओं का साथ लेंगे तो खांसी भले वो किसी भी उम्र की हो उसे आप ठीक कर सकते हैं। इम्यूनिटी भले वो किसी भी उम्र के व्यक्ति की कम हो रही हो, उसे आप डेफिनेटली बढ़ा सकते हैं। तो दोस्तों, अगर आप चाहते हैं इस तरह की 200 से ज़्यादा बीमारियों का इलाज सीखना, तो हम लोग की एक ट्रेनिंग है फास्ट एक्यूप्रेशर थेरेपी करके, जिसमें इसी तरह के महत्वपूर्ण बिंदु जो आपकी बहुत सारी प्रॉब्लम को ठीक कर सकते हैं, भले वो वेरिकोज वेन्स हो, कोलेस्ट्रॉल हाई हो, यूरिक एसिड बढ़ा हो, या किसी व्यक्ति को कैटरैक्ट हो रहा हो, किसी व्यक्ति का बीपी हाई हो, किसी व्यक्ति को यूरिन कंट्रोल करने में दिक्कत लगती हो, किसी व्यक्ति को यूरिन बार बार आता हो, किसी व्यक्ति को यूरिन पास ना होता हो,
दोस्तों किसी को सुसाइडल टेंडेंसी हो, किसी की बॉडी का टेम्परेचर कम रहता हो, किसी के पैरों में जलन होती हो, किसी को एसिडिटी की समस्या हो, किसी को घुटने में ग्रीस कम हो रही हो, किसी को घुटनों के नीचे लेग्स में पिटेड एडिमा यानी स्वेलिंग हो रही हो, किसी को वेट घटाना हो या बढ़ाना हो, किसी को हेयर फॉल की समस्या हो, किसी को ग्रेइंग ऑफ हेयर की समस्या हो, इस तरह की 200 के करीब बीमारियों का इलाज अगर आप सीखना चाहते हैं तो हमारी फास्ट एक्यूप्रेशर ट्रेनिंग जो एडवांस एक्यूप्रेशर ट्रेनिंग कहलाती है उसे आप ज्वाइन कर सकते हैं, घर बैठे उसे सीख सकते हैं। मैं जगमोहन सचदेवा आज इतनी जानकारी के साथ आप सबसे विदा लेता हूँ। नमस्कार।